तो नमस्कार मित्रों, स्वागत है फिर से आप सभी का मेरे अपने ब्लॉग में। और ये हमारा पुष्पराज छोटू सा, देखो कैसा दिख रहा है। क्या हो बेटा? ये वहाँ पे बांधा था मैंने कल, आपको पता ही होगा, बट यहाँ पे बांधना पड़ा आज क्योंकि बहुत दूर फिर रहा था। ये हमारा शेरू सोया हुआ है आज। तो आज भी ब्लॉग दोपहर में चालू कर रहा हूँ। इसकी वजह कुछ ऐसी है कि मैं आज भी जल्दी नहीं उठा। क्यों नहीं उठा मुझे नहीं पता। अभी मैं आपसे रूटीन फिक्स कर रहा हूँ। कल के जो इन्फॉर्मेशन दी थी लास्ट को, उसमें एक चीज़ और ऐड कर लेना कि देखो अभी अब से मैं क्या कर रहा हूँ, हर एक घंटे को, दिन के हर एक घंटे को 20-20 मिनट में कन्वर्ट कर रहा हूँ। 20 मिनट में तीन, मतलब एक घंटे में 3 काम कर रहा हूँ, 20-20 मिनट स्प्लिट करके। ठीक है, वैसे आप भी शुरू करो। कुछ फ़र्क दिखेगा। मैं एक्सपेरिमेंट करता रहता हूँ अलग अलग कुछ भी। ठीक है, तो आज हमारे गोवर्धन भगवान भी उठ चुके हैं। मतलब आज देव उठनी एकादशी है आज, इसलिए मतलब वो जो गोबर से बने हुए थे ना भगवान जी, तो उनको ना खेतों में फेंकना पड़ता है अपने। तो ज्योति ने उनको ना खेतों में फेंक दिया है, मतलब खेतों में रख दिया है। ठीक है, और अभी वहाँ पे कुछ रिचुअल करेंगे हम शाम को, जिसमें मुझे अलग अलग सामान लाना है। मिलते हैं हम शाम को, तब तक मैं करता हूँ अलग काम। मुझे गाँव में भी जाना है अभी राशन लाने के लिए, तो मिलते हैं शाम को। तो बज चुके हैं शाम की 5, 5:15 हो रहे हैं। अब मैं कर रहा हूँ थोड़े से इंग्रेडिएंट कलेक्ट कर रहा हूँ जो हमारे रिचुअल को लगेंगे अभी गोवर्धन बाबा को, मतलब थोड़ी सी पूजा हो रही है वो करने के लिए। तो मैंने 2-3 इंग्रेडिएंट बोले थे मैंने। तो मैंने फर्स्टली ये बेरी ले लिया, मतलब बोर आपको दिखाया था कल, उसका पेड़। और मुझे ले ली तुरई थोड़ी सी, और तुरई के बाद कुछ छोटे मोटे खाने के इंग्रेडिएंट वगैरह लेने हैं। तो दिखाता हूँ ज्योति वगैरह आने के बाद। अभी करता हूँ तैयारी घर पे। ठीक है, तो मित्रों हो चुकी है तैयारी, मतलब तैयारी नहीं, व्रत कर रही है मतलब। ये देखो वो थाली में हमने बोर वगैरह रखे, तल्ली के दाने हैं। हवा बहुत चालू है इसलिए मुझे ये पकड़ के रखना पड़ रहा है। तो मित्रों यहाँ पे खाने का सब पोस्टमार्टम कर दिया इन्होंने। देखो इतनी मेहनत से बोर लाए थे सर, अच्छे खा लिए, अच्छे खा लिए और बुरे फेंक दिए। तो अभी हमें तुलसी का विवाह लगाना है, मतलब विवाह करना है। मेन मम्मी कही काजल लगाना पड़ेगा। क्यों का क्यों क्यों लगाना पड़ेगा? देखो एक कुछ रिचुअल मना के काजल लगाना है यहाँ पे आंखों के नीचे। लड़कियाँ काजल लगाती, पता है? हाँ, यहाँ लगाया। तो ये कुछ जल्दी आ रहे नहीं, मैं विवाह के टाइम पे आपको बोला तो फाइनली तो मेरे आए फटाके का ये 2-4 फटाके। हाँ, अब मंत्र वहाँ पर लगाओ ना माँ। चलो भाई, तो वहाँ पे मशीन आ गए, मैं वहाँ पे दिखाता हूँ आपको। आओ चलो। हमारी तुलसी माता ज़रा हमारे खेतों में बहुत बड़ी है, देखो कितनी बड़ी। काय लगे, हम दूध ले रहे हैं, हम गलती कर दे रहा है। काय लगे जेता लगा फटाफट वो लगो कि मंत्र लगो, वो भी लगा जरूरी मंत्र भी, वो शॉर्टकट में देख मंत्र पहले शॉर्टकट में देख। मित्रों क्या लगता है हम देख लेते पहले। काय लगा लक्ष्मीपते ते ग्रीयुग स्मरामि शुभ मंगल सावधान इष्ट देवता कुल देवता ग्राम देवता चिंतन सुमुहूर्त सावधान लक्ष्मी नारायण चिंतन सावधान ब्रह्मा सावित्री चिंतन सुलग्न सावधान उमा महेश्वर चिंतन सुलग्न सावधान राधा दामोदर शुभ लग्न सावधान। ओम नमो भगवते वासुदेवाय श्री स्वामी समर्थ। हो गई? हाँ, तो मित्रों हो चुका है। ए बाबू हो चुका है हमारा आरती लगा, वो आरती लगा पटकन लगा। हाँ अभी आरती लगाएंगे हम। आरती कहाँ है? आरती नहीं होगी आरती कौन से लगाया अभी? आपला रोड का आरती आपल्या इधर सुचले जांगा बोलत बोलो किती नुकसान होईल आपल्या बाहेर में साहेब तो काही गहू नाली में सांगो भले ऊपर से ना बाहर खाली से ना आपला
पण नालीमच कशी आंघोळ नुसतं येतच होतं ना, नाली नाही बोरी तर रुका पाड रे बाबा बोर आरती शुरू हो चुकी है। तो मित्रों, ये मशीन दिखाता हूँ आपको, चुपके से देख लेना। तो मित्रों, अभी मैं आ चुका हूँ घर पे, क्योंकि खाना खाने को बुलाया मम्मी ने। तो थोड़ी देर में और जाऊँगा वहाँ पे। बहुत मस्त मशीन, पहली बार देख रहा हूँ मैं। तो अंकल जी की, मतलब भगवान जी की दुआ से, गणपति आपको की दुआ से, और सभी भगवान जी की दुआ से अंकल जी के बोर को पानी लग जाए बहुत जल्दी, ऐसे मैं दुआ करता हूँ। वेल, आज तो बहुत मज़ा आएगा उसको देखने को। मुझे क्रिएटिव चीज़ें बहुत देखने को पसंद होती है। तो खाते हैं खाना अभी, ठीक। तो मित्रों, पानी लग चुका है फाइनली अंकल के बोर को। मैं गिरना जाऊँ, और अभी लिटरली 12 बज रहे, देखो 12 बज रहे अभी, और मैं घर में जा रहा हूँ। कितनी गालियाँ पड़ेंगी मुझे नहीं पता। क्रिएटिव चीज़ें मुझे देखनी बहुत पसंद है। और इसके साथ शेरों मेरा स्वागत कर रहे हैं, और ब्लॉग ख़त्म करते हैं इसके साथ। मिलते हैं कल सुबह, जल्दी उठो, ठीक है, बाय।